छठी शिशुंकर मृत्यु सन्देह घेर भारत में प्रस्तुत होता कफ और कोल्ड सिरप जो आज भारतीय कंपनी मॉडर्ना फार्मास्यूटिकल्स प्रस्तुत करथिबा 4टी कफ और कोल्ड सिरप जांच आरंभ करिछि विश्व स्वास्थ्य संगठन बा हु। भारत में तैयारी होइतिबा कफ सिरप जोगु छोट पिलांकर किडनी समस्या देखा देइतिला और एथिजोगु गांबियारी 66 जनकर मृत्यु घटितिबा अभियोग होइछि। ଏହି ଅଭିଯୋଗ ପରେ ହୁ ମେଡେନା ଫାର୍ମାସ୍ୟୁଟିକାଲ ସିରପ ଗୁଡ଼ିକ ପ୍ରତି ସତର୍କ ରହିବାକୁ କହିଛନ୍ତି। ତେବେ ହୁ ପକ୍ଷରୁ ଟ୍ୱିଟ୍ କରି କୁହାଯାଇଛି ଯେ ବିଶ୍ୱ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସଂଗଠନ ଗାମ୍ବିଆ ଠାବ ହୋଇଥିବା 4ଟି ଦୂଷିତ ବା ବିବାଦୀୟ ମେଡିକାଲ ପ୍ରଡକ୍ଟ ପାଇଁ ଆଲର୍ଟ ଜାରି କରିଛି। ଏହି 4 ମେଡିକାଲ ପ୍ରଡକ୍ଟର ଲିଙ୍କ ଉଭୟଙ୍କ କିଡନୀ ସମସ୍ୟା ଓ 66 ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ସହ ରହିଥିବା ଦୃଢ଼ ଆଶଙ୍କା ରହିଛି। ଏହି ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ଆକଳନ ଠାରୁ ସେମାନଙ୍କ ପରିବାର ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ଅତ୍ୟନ୍ତ ହୃଦୟ ବିଦାରକ। ଏହି 4ଟି କଫ୍ ଓ କୋଲ୍ଡ सिरप को भारतर मॉडर्ना फार्मास्यूटिकल्स लिंक प्रस्तुत करछि। वर्तमान हु घटनार अधिक तदंत कंपनी और भारतीय प्राधिकृत अधिकारी मिसी करुछि। 4 कफ सिरप नमूना लैब रे परीक्षा कर जायतिला। जांच रो जणा पड़छि जे कफ सिरप गुड़िकरे ग्रहण योग्य हेउनथिबा डाइथोलेन ग्लाइको और एथिलेन ग्लाइको रहिछि। एहा अत्यंत मारात्मक। वर्तमान सुधा एही मारात्मक कफ सिरप केवल गांबिया रे ठाब होइछि किंतु यह विश्वर अन्य प्रांत को मध्य कंपनी तरफ जोगाण होइतिबा आशंका करा जाउछि। तेणु समस्ते एथिप्रति सतर्क रहबा दरकार। सेपरि विवादीय कफ सिरप को ठाब करी विश्वर विभिन्न राष्ट्र तुरंत यह उपरे बैन लगांतु। यह द्वारा अधिक अघटन घटिबो बोली हु पक्षरु अलर्ट जारी करा जायछि। ब्यूरो रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी।